दोस्तों, आज मैं फिर एक बार लेकर के आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग दो चिड़ियों की मोटिवेशनल स्टोरी। दोस्तों, एक बार की बात है, दो पक्षी एक ऊंचे पेड़ पर घोंसले में रहा करते थे। दोनों पक्षी एक दूसरे से बिल्कुल अलग थे। एक पक्षी छोटा और दूसरा बेहद डरपोक था, जबकि दूसरा पक्षी बड़ा और साहसी था। छोटा पक्षी हमेशा हर चीज से डरा करता था। वह हवा, बारिश और यहाँ तक कि जंगल के अन्य जानवरों से भी डरा करता था। दूसरी ओर बड़ा पक्षी किसी भी चीज से नहीं डरा करता था। तूफान आने पर भी यह आसमान में ऊंची उड़ान भरता था। अचानक एक दिन जंगल में तूफान आ गया। बहुत तेज हवा चल रही थी और बारिश भी हो रही थी। छोटा पक्षी बहुत भयभीत था। वह घोंसले के कोने में डरकर बैठ गया। हिलने डुलने से बहुत डरता था। दूसरी ओर बड़ा पक्षी डरा नहीं था। वह घोंसले से बाहर उड़ गया और तूफान में चला गया। बड़ा पक्षी हवा पर सवार होकर आकाश में ऊंचा उड़ गया। यह बहुत ही खुश था। बड़े पक्षी ने कभी इतना स्वतंत्र महसूस नहीं किया था। थोड़ी देर बाद तूफान थम गया। बड़ा पक्षी वापस घोंसले में लौटकर आ गया और छोटे पक्षी को अपने साहसिक कार्य के बारे में बताने लगा। छोटा पक्षी चकित रह गया। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि तूफान में उड़ना इतना मजेदार हो सकता है। छोटे पक्षी ने बड़े पक्षी से उसे तूफान में उड़ना सिखाने को कहा। बड़ा पक्षी सहमत हो गया और दोनों पक्षियों ने एक साथ तूफान में उड़ने का अभ्यास किया। आखिरकार छोटे पक्षी के अंदर जो डर था वो साहस में बदल गया। तूफान आने पर भी यह आसमान में ऊंची उड़ान भर सकता था। छोटा पक्षी तूफान में उड़ना सिखाने के लिए बड़े पक्षी का बहुत आभारी था। दोनों पक्षी एक साथ घोंसले में रह रहे थे। वे अभी भी बहुत अलग थे, लेकिन वे सबसे अच्छे दोस्त भी थे। उन्होंने सीखा कि अलग होना ठीक है और हम सभी एक दूसरे से सीख सकते हैं। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अलग होना ठीक है। हम सभी को इस बात पर गर्व होना चाहिए कि हम कौन हैं और हमें दूसरों के अंतर की सराहना करना सीखना चाहिए। हम सभी एक दूसरे से सीख सकते हैं और हम सभी दोस्त बन सकते हैं, भले ही हम अलग अलग क्यों ना हो। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी एक बात जरूर बताएं। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।